फैक्ट्स में दोस्तों आपका स्वागत है। आज हम लेके आए हैं एक बड़ी अमेजिंग सी रेसिपी या रेमेडी बोल सकते हैं। दोस्तों ये रेमेडी हमारी कोल्ड एंड फ्लू के लिए है। कोल्ड एंड फ्लू, सर्दी जुकाम आजकल एटमॉस्फेयर के साथ बदलते ही बहुत ज़्यादा लोगों में कॉमन हो रहे हैं और जैसे आजकल एपिडेमिक फैल रही है तो हमारे दिमाग में कहीं ना कहीं कुछ बीमारियों का फियर भी है। दोस्तों कॉमन फ्लू के सिम्टम्स आजकल जो कोरोना एपिडेमिक फैल रहा है उससे बहुत ज़्यादा मिलते जुलते हैं। तो ये रेमेडी आपको बताएगी और आपको श्योरिटी देगी कि हम किस प्रकार से अपनी इन बीमारियों से बचें और दूर करें। दोस्तों इस रेमेडी का नाम हॉट टॉडी भी है और ये रेमेडी बहुत अमेजिंगली काम करती है आपकी खांसी पे, सर्दी पे, जुकाम पे। इनफैक्ट मैं इसे खुद पे इस्तेमाल कर चुका हूँ और ये ओवरनाइट में आपको असर दिखाने वाली है। जी हाँ, ये बड़ी अमेजिंग सी रेमेडी है। तो आइए जानते हैं प्रिपरेशन इसे बनाने। फ्रेंड्स, लेट्स प्रिपेयर दिस अमेजिंग रेमेडी। दोस्तों ये रेमेडी बहुत ही अच्छी है। इसे स्टार्ट करने के लिए हमें 50 ml वाटर चाहिएगा जिसे हमने पहले से ही ले लिया है। दोस्तों वाटर आपको हल्का सा गर्म लेना है जिसे हमने पहले से इस कंटेनर में मेज़र करके रखा हुआ है। पहला इंग्रेडिएंट हम इसमें 10 to 20 ml ब्रांडी ऐड करेंगे। जी हाँ, आप कोई दूसरा भी अल्कोहलिक बेवरेज ले सकते हैं, वो आपका शैम्पेन और वाइन भी हो सकता है, बट आई विल रिकमेंडेड यू ब्रांडी। आप अच्छे ब्रांड की कोई ब्रांडी ले सकते हैं। दोस्तों दूसरा हमारा मेन इंग्रेडिएंट है लेमन। लेमन को हाफ लेमन या 1 स्पून लेमन आप इसमें अच्छे से स्क्वीज कर लेंगे और इसके बाद हम इसमें डालेंगे हनी। जी हाँ, नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हनी है। हनी आप मार्केट से अच्छे ब्रांड का परचेज़ करें और ऑर्गेनिक प्रीफर करें। हनी को आप इसमें अच्छे से स्टीर कर लेंगे और एक होमोजेनस सॉल्यूशन बना लेंगे। आप इसमें 1 से 2 क्लोव भी डाल सकते हैं। दोस्तों क्लोव्स ऑप्शनल हैं, ज़रूरी नहीं आप इन्हें इसमें ऐड करें। दोस्तों ये रेमेडी मेरी सेल्फ ट्राई करी गई हुई बहुत अच्छी रेमेडी है। यह कफ और कोल्ड पर बहुत फास्टली इफ़ेक्ट करती है और किसी भी प्रकार के वायरल और फ्लू के इन्फेक्शन को बहुत जल्दी ठीक करती है। विद इन ओवरनाइट ये आपके सारे फ्लू के सिम्टम्स को मिनिमाइज़ कर देती है और आई कैन अश्योर यू कि विद इन 1 वीक ये आपकी क्रोनिक फ्लू, कफ एंड कोल्ड को ठीक कर देगी। यह बहुत अच्छी रेमेडी है, स्पेशली वेस्टर्न कंट्रीज़ में यह बहुत पॉपुलर है और आजकल इंडिया में भी कुछ लोग इसे इस्तेमाल कर रहे हैं। तो दोस्तों आप भी इसे ज़रूर इस्तेमाल करें और इसे आप बिफोर गोइंग टू बेड यानी कि नाइट में आप सोने से पहले इस 50 ml ड्रिंक को ले सकते हैं। और प्लीज़ 14 साल से कम के बच्चे और जो लोग रिलीजियस प्रैक्टिस करते हैं या किसी धर्म से जुड़े हुए अनुष्ठानों को करते हैं वो प्लीज़ ड्यू टू द अल्कोहल कंटेंट इसे ना लें। दोस्तों पर आई कैन गारंटी यू ये बहुत अच्छी होममेड रेमेडी है और इसके साइड इफ़ेक्ट कोई नहीं है। आप एक बार ज़रूर इस्तेमाल करके देखें, यह वास्तव में बहुत ज़्यादा वंडरफुल है। दोस्तों मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि फ्यूचर में इस प्रकार की वीडियो को और अधिक देखने के लिए आप प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपने दोस्तों के साथ साझा करें। जी हाँ दोस्तों, तो आज के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। बाय बाय, हैव अ नाइस डे।